हेलो दोस्तों, कैसे हो। रियलमी पैड का एक और इशू लेके मैं आ चुका हूँ। पिछले वीडियो में हमने क्या बात किया, पिछले वीडियो में हमने बात किया कि कोई भी एप्लीकेशन को अगर लॉन्ग टर्म के लिए आप लोग ओपन करके काम कर रहे हैं, दो एप्लीकेशन क्रैश हो रहा है। शायद आप लोग को याद होगा। अभी बात कर रहा हूँ एक दूसरे केस के बारे में। अभी जो दूसरा केस है वो है वही एप्लीकेशन सारे, मतलब प्राइम वीडियो मान लो, कोई भी, इवन आफ्टर यूट्यूब। मतलब ये चीज एप्लीकेशन में नहीं है। द प्रॉब्लम इज नॉट बेस्ड ऑन एप्लीकेशन। यहाँ पे क्या हो रहा है, कोई सभी ब्लूटूथ हेडफोन अगर आप कनेक्ट कर रहे हो वो डिस्कनेक्ट हो रहा है। शायद मैंने इसके ऊपर एक शॉर्ट्स बनाया था जहाँ पे मैंने बताया था कि ना ये वाला प्रॉब्लम मेरे साथ हो रहा है। अभी लास्ट कुछ दिनों से ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ मेरे पास कौन सा हेडफोन है और कौन सा हेडफोन में ज़्यादा ये प्रॉब्लम मुझे फेस होने मिल रहा है। मैं मेरा डेली ड्राइवर के हिसाब से अभी ये वाला हेडफोन यूज़ कर रहा हूँ, जो कि है रियलमी टेक लाइफ के ऊपर से आता हुआ, जो कि है T1000। मैं आपको बॉक्स भी दिखाता हूँ। ये वाला शायद आप लोगों को पहचान में आ रहा होगा। आई गेस आप लोगों के पास, कुछ लोगों के पास ये वाला हेडफोन होगा, जो कि रियलमी टेक लाइफ T100। ठीक है। ये जो वाला जो हेडफोन है ये काफ़ी अच्छा हेडफोन है। इसका बेस क्वालिटी अच्छा है, मतलब मुझे एक्चुअली यूज़ करने में अच्छा लगता है। तो क्या होता है, ये वाला हेडफोन को अगर आप ऐसे नॉर्मली ओपन करते हो एक सेकंड में, क्या होता है, ये जिस रिसीवर से कनेक्ट होता है, मतलब जो फ़ोन से कनेक्ट होता है उससे झट से कनेक्ट हो जाता है। मतलब इसका कनेक्शन बहुत फास्ट है, मैं ये मान सकता हूँ। इसके बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, दूसरे के इशू के बारे में बात कर रहा हूँ, पर इसका कनेक्टिविटी काफ़ी फास्ट है। तो मतलब टैप के साथ कनेक्ट है तो एक सेकंड में टैप से कनेक्ट हो गया, और उसके साथ साथ अगर इसके इस मोबाइल से कनेक्ट है तो इस मोबाइल से कनेक्ट हो गया। बट यहाँ पे क्या हो रहा है, टैप से तो मान लो कनेक्ट हो गया। अभी अभी मैं इसको रखता हूँ, टैप से ये कनेक्ट हो गया है। अभी मैं अमेजोन प्राइम में कुछ, मान लो कि यहाँ पे अमेजोन प्राइम में मैं कुछ देख रहा हूँ, ठीक है, कोई सा भी एक चीज़ देख रहा हूँ, ठीक है। तो अमेजोन प्राइम से कुछ चीज़ देख रहा हूँ। अभी नॉट ओनली अमेजोन प्राइम में बताता हूँ आपको, आपके साथ ये चीज़ यूट्यूब एंड कोई सा भी एप्लीकेशन, जिस एप्लीकेशन के केस में आप वायर्ड हेडफोन यूज़ नहीं कर रहे हो, ब्लूटूथ हेडफोन यूज़ कर रहे हो, ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है। अपने ब्लूटूथ हेडफोन को कनेक्ट करके कुछ चीज़ कर रहे हो, आफ्टर 20 to 25 मिनट्स ऑफ डूइंग समथिंग सेम, लाइक एक वीडियो देख रहे हो आप, एक मूवीज देख रहे हो, कुछ सेम टाइम के लिए चल रहा है, ये डिस्कनेक्ट हो गया। ठीक है, ये डिस्कनेक्ट हो गया। ये डिस्कनेक्ट होने के बाद अचानक से वापस कनेक्ट हुआ। मैं लास्ट 3-4 दिनों से ये सेम चीज फेस कर रहा हूँ, नॉट लास्ट 3-4 डेज, मतलब ये खरीदने के कुछ दिन बाद से ही इसका एक अपडेट आया था पैड का, और उसके बाद से मैं ये चीज़ फेस कर रहा हूँ। मुझे पहले लग रहा था कि गाइस यहाँ पे क्या हो रहा है, कि भाई इसका प्रॉब्लम है। देखो गाइस, ये जो हेडफोन है, मैं इसको, मेरा ये वाला फ़ोन है, मेरा Realme X2 है, 2-3 फ़ोन में बराबर यूज़ करता हूँ। मेरे डैड का फ़ोन है, उसमें मैंने इसको कनेक्ट करके रखा है, सब में कनेक्ट करके मैं यूज़ करता हूँ। उसमें तो भाई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। वहाँ पे भी मैं काफ़ी लंबा लंबा सेशन वाला अगर वीडियो या मीटिंग या रिकॉर्डिंग्स कुछ देख लेता हूँ टीम्स का, उसमें तो ये डिस्कनेक्ट नहीं हो रहा है। डिस्कनेक्ट हो रहा है इसमें, पहले डिस्कनेक्ट हो जाएगा, आवाज़ आएगा कि डिस्कनेक्टेड, ऊपर से नोटिफिकेशन आ जाएगा डिस्कनेक्टेड, बस ये चीज़ बंद हो गया। वापस अगर आप प्ले बटन में टैप करते हो, कोई भी चीज़ देख रहे हो, यूट्यूब में, अमेजोन में, कुछ भी चीज़ देख रहे हो, प्ले बटन टैप करते हो तो इसका स्पीकर से बजना चालू हो जाता है। मतलब ये जो स्पीकर है, स्पीकर से बजना चालू हो जाता है। परफेक्ट। अभी स्पीकर से जो बजना चालू हो रहा है, उसके बाद जाके वापस 30 सेकेंड बाद जाके कनेक्ट होगा। कनेक्ट होके वो मेरे कान में साउंड आएगा कि हाँ ये कनेक्ट हो गया है, अभी आप सुन सकते हो। उसके बाद अगर आप प्ले बटन में टैप करोगे तो आप सुन पाओगे। अजीब सा प्रॉब्लम मेरा फेस हो रहा है ब्लूटूथ हेडफोन से। अच्छा, अभी मैं मेरे जो ट्रबल शूटिंग मैंने किया है उसके बारे में बात करता हूँ। देखो गाइस, हो सकता है आप लोगों के पास ये है, अगर है तो आप लोग काइंडली मुझे बताओ, और अगर नहीं है तो काइंडली देखो, अगर बता सकते हो। पर मैंने क्या किया, एज पर ट्रबल शूटिंग, मैंने, मेरा एक और ब्लूटूथ हेडफोन है, मतलब वन प्लस बुलेट वाले जी, शायद आप लोगों को पता होगा कि नहीं होगा, वो भी ब्लूटूथ हेडफोन से मैंने सेम चीज़ ट्राई किया एंड द रिजल्ट विल बी द सेम। मतलब मुझे तो पहले लग रहा था कि नहीं भाई इसमें प्रॉब्लम है, वन प्लस बुलेट वाले जी सही चल रहा है, लगभग 1 घंटा चल गया, उसके बाद अचानक से टरिंग डिस्कनेक्ट, देन वापस कनेक्ट। ये चीज़ हो रहा है गाइस। अभी आप लोग बताओ नीचे कमेंट सेक्शन में क्या बाकी में आप लोग के साथ भी हो रहा है, क्योंकि आई जस्ट फेस दैट। तो अगर हो रहा है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, और ऐसा वीडियो अगर देखना चाहते हो चैनल को सब्सक्राइब करो। गुड बाय।